का बवंडर नहीं देखा, जवानी में अगर गहरी आंखों का समंदर नहीं देखा। बचपन में अगर बदमाशियों का बवंडर नहीं देखा, जवानी में अगर गहरी आंखों का समंदर नहीं देखा, तो दो पल की जिंदगी में पल तो जी ले यार, अनजान है तू अभी बुढ़ापे का मंजर नहीं देखा। तेरे मेरे प्यार की जमाने को खबर ना लगे, तेरे मेरे प्यार की जमाने को खबर ना लगे, तुझसे दूर रहने पर ये परिंदा बेसब्र ना लगे। इतना चाहता हूँ मैं तेरी नाजुक सी नजाकत को, कहीं तेरी नजरों को मेरी नजरों की नजर ना लगे। अगली 4 लाइन मैं अपने उन दोस्तों को समर्पित करता हूँ जो वन साइडेड लव में इतना फंस जाते हैं। मेरी ये आंखें उसे देखे बिना मानती ही नहीं, अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, अपने दोस्त से बात कर रहा हूँ। मेरी ये आंखें उसे देखे बिना मानती ही नहीं, उसके सिवा किसी और को ये जानती ही नहीं। मेरी ये आंखें उसे देखे बिना मानती ही नहीं, उसके सिवा किसी और को ये जानती ही नहीं। इतने प्यार से मैं प्यार करता हूँ उसको, लेकिन वो बगल से निकल जाती है, मन पहचानती ही नहीं। एक 2 लाइनर मैं सुनाना चाहता हूँ। मेरी ये आंखें उसे देखे बिना मानती ही नहीं, मेरी ये आंखें उसे देखे बिना मानती ही नहीं, उसके सिवा किसी और को ये जानती ही नहीं। इतने प्यार से मैं प्यार करता हूँ उसको, लेकिन वो बगल से निकल जाती है, मन पहचानती ही नहीं। अब एक 2 लाइनर समर्पित करता हूँ अपने उन्हीं दोस्तों को जो जिनकी ढेर सारी क्रशेस होती है कॉलेज में, लेकिन वो हिम्मत नहीं होती कुछ करने की। 2 लाइनर है, सुनिएगा। कब तक चोरी छुपे उसे यूं ही निहारते रहोगे, कब तक चोरी छुपे उसे यूं ही निहारते रहोगे, अरे दिल लूटने के लिए जिक्र